cement. What the Rock is cooking. Do you smell what the Rock is cooking? Well, Rock तो चला गया, लेकिन ये कौन सा Rock है जिसके बारे में बात कर रहा हूँ? Yes, it was Manchester United that I mentioned. Why? Because वो खड़ा था एक चट्टान जैसे as a club throughout the years, कहीं ना कहीं जंग लगने वाली थी, लेकिन they have come back in the transfer market and how? Yes, double deal हो गया over the line, बहुत ही imminent था, लेकिन क्या cost पे हुआ है? How effective it's going to be? हम देखेंगे इस वीडियो में along with a certain breaking news yet again. Fortunate, definitely unfortunate. As a Chelsea fan, yes, some injury news, but of course, dekhenge tactically kaise Pedro Neto could be fitting in, and of course, the Manchester new players into the respective squad. But by talking about Manchester, yes, yahan par hum badhai kar rahe hain Manchester United ke bare mein, lekin Manchester City jeet gayi hai. The glorified friendly, in my opinion, yes, as much as it is a shield, community shield, charity shield, मैं बोलता हूँ जो बोला करते थे लोग, because वो regular game rules में नहीं होते, लेकिन it is a cup after all, beginning of the season, जीत गई है, on penalties, beating Manchester United, of course, उस game में, कहीं ना कहीं the say was of Jadon Sancho, the guy was supposed to leave Manchester United, लेकिन क्या वो छोड़ेगा, let's see, क्योंकि Ten Hag उसके बारे में praise कर रहे हैं अभी भी, लेकिन Garnacho did well, Bernardo Silva coming back and cancelling that goal, assist by Oscar Bob, mind you, जो pretty sure along with McAtee will be part of Man City this time, देखते कैसे करते हैं वो लोग, but Akanji का winning penalty, तो भाई, congratulations, लेकिन सच में congratulations है, क्योंकि it is a cup जहां पर जो भी जीतता है, कहीं ना कहीं आप नहीं जीतते हो Premier League, लेकिन Man City ने किया था वो last time, जब वो हुआ था, तो let's see what happens, लेकिन 5-6 साल से हम देखे नहीं यार चेल्सी को इस कप में. Yes, as much as it's a glorified friendly, it's the last pre-season game in my opinion generally, but FA Cup winners, league winners going to this. So भाई कहीं ना कहीं time आ गया for Chelsea to do something more in the football and not just in the transfer window. But talking about transfer window, आ जाते हैं वापस to Manchester United. भाई साहब 45 million euros plus 5 million euros De Ligt का 5 plus 1 year deal है, 24 year old, turning 25 I believe this week, but pretty sure this is someone जो Manchester United fans will like. Why? क्योंकि as much as Rafael Varane को आप lose किए हो, here is De Ligt, you're getting a person जो experienced है at the top level in European football, जो आ रहा है with a goal scoring record, yes, as a defender, जो एक leader भी हमने देखा है back in the day with Ajax as well as Juventus, लेकिन आप बोलोगे भाई Bayern Munich में क्या हुआ, last season में hardly खेला है. But the reality is that Rafael Varane was anyway kind of going to the end of the career. कहीं ना कहीं आप देखते हो upgrade है. Now आप बोल सकते हो ये कि यार Leny और आया था, वो maybe अंकित आपने बोला कि future के लिए definitely one to watch है right now. Jury is out as much as बहुत ही अच्छा है despite being injured right now. लेकिन अभी आपने upgrade किया है क्योंकि Rafael Varane और Lindelof शायद जाएंगे, देखते हो who goes. But coming in Leny Yoro and De Ligt, I think is a slight upgrade, आप बोलिए, लेकिन उतना ही नहीं, double deal में आ रहा है Mazraoui, एक के साथ एक free, भाई नहीं free तो नहीं है, free लाए थे Bayern Munich, लेकिन talk about that, De Ligt का market value था 65 million और उनको मिल रहा है 45 plus 5 million में, तो भाई I think it's a great deal, कतरी 3 साल बाकी थे contract में, but इसका भी भाई Mazraoui के 2 साल बाकी थे Bayern Munich में, someone who could definitely primarily plays right back but as left back as well, I know कहीं ना कहीं center back, central defensive midfield खेला है, but दोनों positions full backs ही लेता है वो, और आप बोलोगे definitely left backs काफी injured रहे Manchester के last season, तो I think it's a good deal, but talking about injury, भाई दोनों की injuries है भाई, yes, not just De Ligt but also Mazraoui के तो बहुत है. This is something to be noted. Lord, 15 million plus 5 million is a good deal, mind you, considering its market value is around 30 million euros. लेकिन यहाँ पर जो पैसा आ रहा है Van Bissaka से, yes, वो भी हो गया है. Medical is happening as we speak to West Ham United. You are putting in Mazraoui. तो आपके crosses बढ़िया होंगे, inversion of the fullback will be better, ज़्यादा movement होगी, जो वो comfortable है Mazraoui comfortably, लेकिन
जो मोरक्को के लिए भी देखा आपने, माइंड यू इन द वर्ल्ड कप एंड बियॉन्ड, बट क्या आपको मिलेगा कंसिस्टेंसी इन टर्म्स ऑफ अवेलेबिलिटी? वहां पर आई थिंक थोड़ा सा जूरीज आउट, बट आई बिलीव दोनों साइड खेल सकता है, तो कहीं ना कहीं देगा उसको लॉट ऑफ मिनट्स आई वुड से। डिएगो डालो एनीवे इंप्रूव हुआ है, तो आई थिंक ओवरऑल डिफेंस में मैनचेस्टर यूनाइटेड आर अपग्रेडिंग। आप बोलिए whether यू अग्री और डिसअग्री। Having said that, अभी भी आर दे रेडी टू विन द प्रीमियर लीग टाइटल? नो, क्योंकि आपको चाहिए विद डी लिख्ट। एक नेगेटिव पॉइंट बोलता हूं, क्योंकि डी लिख्ट जब एज डच फैन बोल रहा हूं, रिमेंबर ही समवन जो थोड़ा सा वाइड ड्रैग हो जाता है तो कहीं ना कहीं आइसोलेट किया जाता है और ही कुड बी बीटन एज मच एज इज गुड इन द एयर। लेकिन माजरावी ऑन द अदर हैंड इंजरी हिस्ट्री, तो वहां से मैं देखता हूं दे नीड समवन मोर रिलायबल सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्ड में। क्या उगारते आएगा? इतना एक्सपेंसिव है पीएसजी, नहीं देने वाली चीप में, बिकॉज दे हैव ऑल्सो मेड सम बिजनेस, और पीएसआर इज अ थिंग ऑफ टुडे। देखते हैं, लेकिन सैंडर बर्ज वॉर विल बी फ्रेंकी डी योंग और समवन एल्स, क्योंकि जुबिन मेंडी तो लग रहा है लिवरपूल जा रहा है। आप बोलिए वहां क्या सोल्यूशन है, क्योंकि कैसेमिरो के जो बोला है एरिक टेन हाग ने, आई थिंक ही माइट जस्ट स्टिक अराउंड। लेट्स सी इफ कैसेमिरो मैक्टोमिनी कैन डू एक और जॉब। लेकिन अमराबाद इज इट रियली नीडेड नाउ दैट आपके पास लेफ्ट बैक कवर आ गया है? नॉट श्योर, वो माजरा ही खेल सकता है रिमेंबर। लेकिन यहां पर कवर के बारे में बात करें तो भाई, डू चेल्सी नीड मोर कवर विद जस्ट अबाउट 45 प्लेयर्स? यस, हमने सेलिब्रेट किया ही था पेड्रो नेटो कमिंग इन। यस, पेड्रो नेटो का मेडिकल सक्सेसफुल है एंड ही इज अ चेल्सी प्लेयर। आज बाय द टाइम यू वॉच दिस वीडियो, ही इज बीइंग एक्चुअली बीन अनवेल्ड बाय चेल्सी इन फ्रंट ऑफ स्टैमफोर्ड ब्रिज। यस, और जुड़ेगा हमारे साथ डेफिनेटली। इंटर मिलान चेल्सी इज अ गुड फ्रेंडली गेम दैट्स गोना हैपन, द फाइनल प्री सीजन गेम, आई थिंक इंपॉर्टेंट गेम है। लेकिन उससे पहले झटका मिला है भाई जोर का, धीरे से, लेकिन इस बार डेफिनेटली वन टू वॉच। रीस जेम्स एक और बार इंजरी, यस हैमस्ट्रिंग है, माइनर है, आई नो बहुत इंजर्ड रहा है लास्ट सीजन, ही वाज सस्पेंडेड एज वेल, अभी भी सस्पेंडेड है फॉर द फर्स्ट थ्री गेम्स ऑफ सीजन, बट इतने इंजरीज अब तो मतलब आई डोंट नो, मतलब इज रियली समथिंग वरिंग। मैं अभी भी बोलना चाहूंगा हमारा कैप्टन है, आई वुड लाइक टू बैक हिम। नया रेजीम है, मे बी नया काइंड ऑफ यू नो वर्क होता होगा ऑफ द पिच, आई डोंट नो, लेट्स सी व्हाट हैपेंड देयर। लेकिन होपफुली बाय द टाइम उसका सस्पेंशन उड़ जाए, वो हमारे लिए खेले भाई, खेल भाई। रीजन्स का एक ही टारगेट है इस बार, खेल खेल खेल, दैट्स ऑल, यू डोंट नीड एनीथिंग एल्स। बट ओवरऑल आप लोग बोले प्रेडिक्शन सीजन का मैनचेस्टर यूनाइटेड का बेस्ड ऑन दीज टू ट्रांसफर्स। ऑफकोर्स ज़र्क्ज़ी आ चुका है पहले, लेनियोरो आ चुका है, दे आर कुकिंग, बट विद पेड्रो नेटो चेल्सी भी आर लुकिंग गुड। टैक्टिकली क्या लगता है आपको, क्या होगा? पेड्रो नेटो इन माई ओपिनियन विल प्ले ऑफ द लेफ्ट हैंड साइड टू बिगिन विद, ऑफकोर्स प्री सीजन ज्वाइन करेगा चेल्सी का जो खत्म हो रहा है, क्या बोल रहा है भाई अंकित। लेकिन हाँ, रियलिटी ये है कि वी नीड प्लेयर्स टू बी रेडी क्विकली, तो ये भी सोचने में मजबूर हो रहा हूं, अगर ओलिसे का फ्लॉप हुआ था इन टर्म्स ऑफ ट्राइंग टू गेट द ट्रांसफर, जो बायर्न म्यूनिख आर रियली कुकिंग, शुड वी हैव नॉट गॉन फॉर पेड्रो नेटो लिटिल बिट अर्लियर? क्योंकि फर्स्ट गेम ऑफ द सीजन है मैन सिटी, वहां पर क्या होगा? रीस जेम्स सस्पेंशन प्लस इंजरी, ऑलरेडी बातें चल रही है, मे बी स्टर्लिंग माइट बी लेट गो, मडवेके माइट बी लेट गो, हु शुड बी लेट गो? लेकिन आई स्टिल बिलीव कि पेड्रो नेटो शुड स्टार्ट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, ऑल्दो वो बेटर है ऑन द राइट हैंड साइड, ही कुड प्ले ऑन बोथ साइड्स, और ऑफकोर्स कोल पामर विल बी ऑन द राइट हैंड साइड इन माई ओपिनियन, विल एंकुंकू और KDH इन बिहाइंड द स्ट्राइकर, जो होपफुली ऑजीमैन हो। ये भी ब्रेकिंग न्यूज है गाइस, ऑजीमैन वॉज इन पार्ट ऑफ नेपोली इन देयर फर्स्ट ऑफिशियल गेम ऑफ द सीजन इन कोपा इटालिया, तो भाई थिंग्स आर रिटन ऑन द वॉल। लोन पे नहीं मान रहा है, मान जा आ जा भाई जल्दी आ जा, और फिर ऑब्वियसली यू और उमरोडियन अपना साबू, वन ऑफ देम विल गो ऑन लोन। आप बोले किसको जाना चाहिए, लेकिन अभी के लिए इतना ही। आप लोग पता है क्या है द ड्रिल, लेट मी नो बाय 100 लाइक्स ऑन द स्ट्रीम, 13K के लिटरली हम 25 दूर है भाई, 25, कम ऑन वी कैन गेट देयर। ऑलमाइटी फैम, ऑलमाइटियंस, बाय द वे न्यू ऑफर्स कमिंग टू द चैनल, वेट एंड वॉच। अभी के लिए हिट दैट बेल आइकॉन, नॉट जस्ट हियर बट ऑल्सो ऑलमाइटी स्पोर्ट्स, वेयर सीजन इज रीस्टार्टिंग। सी यू गाइस वेरी सून, लेटर टुडे।